Welcome to all of you. Today we are going to discuss about various rules of economics, because if you have no knowledge of the various rule of other function, so you can't solve any numerical questions in economic field, so in economic subject. So we need knowledge about differentiation, partial derivative, function, etc. So in this video, just I am going to give you proper knowledge about the differentiation, partial differentiation and function. So today I am going to discuss about differentiation, rule of differentiation in economics. So we are not a student of math, just we need to roughly ideas how we can find problem and solutions and maximization and minimization. So our task is just basic knowledge about the differentiation. Okay, so what is the differentiation? My first question is that, so the process of finding the derivative of a function is called the differentiation. Differentiation means if you have a given demand function, supply function, a cost function, either production function, first you need to find the marginal revenue, average revenue, marginal cost. So how we can find? So we need derivative. If you have knowledge derivative, then you can find easy marginal cost, average cost, etc. So clear my point? Suppose that is a given a function, you have a given a function, y is a f of x, y is a function of x. What do you mean? It means ke it is y is independent variable. Why? Because y is dependent variable of x, x is independent variable. If change the x, the change in y, because y is input. So we can write various function, whatever you want. So it means if change the function x, the change in y. Okay, I think if increase the x, increase y, either decrease. So it's depend on the function. So there's a various type function. Today we are in this video, we are going to talk about just constant function, power function and quadratic function. So quadratic function, power function and constant function, three function is most important function, because in all chapter we need these function. Let's start. First is the constant function. Suppose that given is the function is constant function. Why is constant function? Because if change the y, constant function means if change the y, if change x or increase or decrease, but there is no change of y, is called the constant function. It means suppose that we can write y is equal to, okay, function of x, we can write is equal to a. A is constant function. If f of x is equal to a, it means a is constant variable. Suppose that I am going to give you an example. If y is equal to 2.5, suppose that is given. So how we can find constant function, how we can find the y's value, a relationship between x and y? So इसके लिए आपको करना पड़ेगा क्या, आपको डेरिवेटिव निकालना पड़ेगा. तो डेरिवेटिव कैसे निकालेंगे, डेरिवेटिव निकालने का तरीका आपको बता होना चाहिए. तो लिखेंगे आप, सपोज दैट, अब मैं लेता हूँ इस, यहाँ पर ले लिया हमने एक्स, यहाँ ले लिया हमने वाई. ओके, ये कह रहा है कि एक्स में चेंज हो रहा है 1, 2, 3, 4, 5 इस क्वान्टिटी ऑफ एक्स, एंड इधर वाई 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4, 5, 6, whatever you can write. Okay.
if y is function, so how we can find the derivative? If constant function, so function को differentiation कहते हैं. Differentiation का मतलब होता है, हम sign होता है d. Okay? अब किसको करना है differentiate? Y को. किसके through? X को. मतलब क्या change जा रहा है? क्या variable change हो रहा है? तो हम लिखेंगे y upon d differentiation of x. इसको लिखेंगे, हम क्या बोलते हैं इसको? Y is with respect of x, differentiation of y with respect of f, x. तो हम इसको दिया गया है हमारे पास क्या है, कितना है 2.5. ओके, 2.5 इज गिवन. सपोज दैट, सॉरी, इफ 2.5 तो डिफरेंस करेंगे, ए की वैल्यू यहाँ पर कांस्टेंट है, इट मींस क्या आएगा, यहाँ पर आ जाएगा जीरो. इट मींस देयर इज नो चेंज ऑफ द जीरो. तो अगर जहाँ पर सिर्फ एक ही वेरिएबल होता है, उसके सामने आगे पीछे कोई वेरिएबल नहीं होता है, उसकी पावर क्या होती है, एक्स होता है, तो ये कांस्टेंट माना जाएगा. इसको हम कांस्टेंट फंक्शन बोलते हैं. इसका मतलब ये हुआ कि ये हो गया 2.5, वाई इज 2.5. ओके ओके, इफ इंक्रीज 1 ऐड 3, there is no change of y. As get my point, suppose that you have put 1. आपने 2 put किया, ठीक है, x का आप 2 put करेंगे तो भी क्या इतना आएगा, 2 आएगा, लेकिन y क्या होगा, वही आएगा. तो ये हम लिखे f of x is equal to a. a is constant है 2.5, ठीक है. सपोज दैट a इज y इज इक्वल टू फंक्शन है, तो हम इसको लिख सकते हैं y बराबर a, यानी कि a हमारा कांस्टेंट है, यानी कि ये कांस्टेंट फंक्शन है. तो अगर हमने एक पुट किया यहाँ पर, ठीक है, डेरिवेशन ऑफ 1, तो क्या निकलेगा, 1 आएगा. अगर आपने 2 किया तब भी उतना आएगा. तो यानी कि हम जितना से क्वांटिटी इंक्रीज करें, यानी कि x चेंज हो रहा है, बट देयर इज नो चेंज ऑफ y. आइदर x डिक्रीज, देयर इज नो चेंज ऑफ y. सो देयर इज नो इफेक्ट ऑफ x इन y, मतलब देयर इज कांस्टेंट. इट मींस इट्स कॉल्ड द कांस्टेंट फंक्शन. जहां पर कुछ नहीं रहेगा, उसकी वैल्यू क्या हो जाती है, जीरो हो जाती है. इस केस में अगर जैसे हम लोग क्या पढ़ते हैं, परफेक्ट कंडीशन में पढ़ते हैं कि ये ar है इक्वल टू mr है इक्वल टू ar है mc है, तो जो भी पढ़ते हैं ये प्राइस इक्वल होता है, यानी कि मार्केट में सेल इंक्रीज या डिक्रीज, देयर इज नो चेंज ऑफ द प्राइस. सो इट मींस प्राइस इज कांस्टेंट. व्हाई? बिकॉज परफेक्ट कंडीशन में प्राइस फिक्स होता है, हम लोग पढ़ के आए हैं. तो इसका मतलब होता है कि प्राइस इज कांस्टेंट वेरिएबल हो गया. ओके, सो डिपेंड, ये डिपेंडेंट है किस पर, एक्स वाई पे, एक्स पे, लेकिन ये चेंज नहीं हो रहा, तो मतलब प्राइस चेंज नहीं हो रहा है. ऐसे यहाँ पर वाई की वैल्यू चेंज नहीं हो रही है, अगर हमने वहाँ पर वाई लिया हो तो. इस क्लियर? थैंक यू, प्लीज नोट डाउन करते जाइए. ओके, ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट लेते हैं, सेकंड फंक्शन, पावर फंक्शन. पावर फंक्शन इज मोस्ट इम्पॉर्टेंट फंक्शन है. पावर फंक्शन में हम लोग करते क्या है कि जहाँ पर पावर दी होती है, जैसे ये प्रोडक्शन फंक्शन, इसको डिलीट कर देते हैं, ठीक है. अभी हम लेते हैं पावर फंक्शन. पावर फंक्शन में करते क्या हम लेते हैं, हमारे पास एक वाई है इजक्वल टू ए एक्स, मान के चलो बी है. ओके, तो यहाँ पर ए क्या है, ए इज वेर ए आर बी, ए एंड बी बॉथ आर क्या है, दोनों क्या हैं कॉन्स्टेंट हैं, बॉथ आर कॉन्स्टेंट है. कॉन्स्टेंट में सिर्फ एक्स के सामने, ए के सामने कुछ एक्स नहीं लग रहा, लेकिन यहाँ पर जो है पावर फंक्शन में इसके सामने पावर दी गई है, तो b इज पावर है. इट का मतलब होता है कि जब ये b चेंज होगा, b क्या दिखाता है, चेंज दिखाता है. ओके, सो b इज वेरिएबल राइज द पावर ऑफ b. ठीक है, अब इसको हम सॉल्व कैसे करते हैं, हमारा सॉल्व करने का तरीका होता है, जब डेरिवेटिव निकालेंगे तो सबसे पहले क्या करते हैं, इसको हम कैसे लिखेंगे, डेरिवेशन ऑफ y विद रिस्पेक्ट ऑफ x. तो विद रिस्पेक्ट ऑफ x कैसे लिखेंगे, b की पावर को पहले यहाँ आगे करेंगे, हम क्या लेंगे, b आगे लिख देंगे, a एज इट इज रहेगा, यानी कि इंटू a एज इट इज रहेगा, x एज इट इज रहेगा,
इसके जो b की पावर है एक पावर माइनस कर देंगे, क्या लिखेंगे b माइनस वन। तो बेसिकली आपका जो फार्मूला हुआ, अगर y इक्वल टू ए एक्स की पावर b दिया गया है तो इसका मतलब आपका ये फार्मूला हो गया। तो आपको बहुत सारे एग्जांपल मिलेंगे, ठीक है। और जैसे मैं आपसे बोलता हूँ, मान चलो कोई भी एग्जांपल दिया आपको मैंने, के लिया आप एग्जांपल की मान चलो y इक्वल टू टू एक्स स्क्वायर दे दिया आपको, आपको फाइंड करना है आंसर क्या आएगा। तो हाउ वी कैन फाइंड द डेरिवेटिव, फर्स्ट आप क्या लिखेंगे, डेरिवेशन ऑफ y विद रिस्पेक्ट ऑफ x, यहाँ पर x है, ओके, देन इज इक्वल टू टू पहले आएगा इंटू टू है ये टू इंटू टू एक्स, यहाँ का टू की पावर वन, क्या लिखेंगे आप इसको, टू टू जा फोर एक्स, ओके इसको ऑल एग्जाम्पल इज फोर एक्स, ओके। सपोज दैट अगर आपको दिया जाता है कि y इज इक्वल टू 1.5 x दे दिया गया, अब आप क्या करेंगे, हाउ वी कैन फाइंड द पावर फंक्शन। तो अब यहाँ पर कोई पावर तो दी नहीं है, यहाँ की पावर एक है, इसका मतलब होता है, तो क्या हुआ, इसको डिफरेंट करेंगे, डिफरेंस ऑफ पावर अपॉन x के रिस्पेक्ट में इज इक्वल टू, यहाँ पे इसका मतलब कुछ नहीं वन है तो वन आ गया, तो 1.1 इंटू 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 एक्स और 1-1 यानी कि फाइनली क्या हुआ, 1 से 1 को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ गया 1.5 इंटू 1 इंटू इंटू अगेन इंटू आप सॉरी ऐसा लिख सकते हैं आप इसको, सबसे पहले आप क्या करेंगे 1 की पावर 1 को आगे लगाएंगे, इंटू करेंगे 1.5 लिखेंगे, एक्स है 1.1 लिखेंगे, फाइनली क्या आएगा आपका 1.5 आएगा। तो याद रखना है कि जब भी आपकी पावर रूल लगाने की बात आए तो अगर 1.5 सामने एक्स के पहले वाला पॉइंट है तो एक्स क्या होगा ऑलरेडी हट जाया करेगा, याद रखना। तो आपका लिखना 1.5 ही आया करेगा, ऐसे कोई भी एग्जांपल आपको मिलेगा वहाँ पर अगर एक्स के साथ कोई वैल्यू लगी है तो उसका आंसर वही होगा, उसका क्या होगा, उसका डिफरेंशिएशन हो जाएगा, ठीक है। तो ये था आपका पावर फंक्शन, क्या हो गया आपका पावर फंक्शन, नोट कर लीजिए, ठीक है प्लीज। सेकंड, ओके थर्ड आई एम गोइंग टू डू, अब लेते हैं क्वाड्रेटिक फंक्शन। अगर इस फंक्शन में क्या होगा, सिंपल सा चेंज है, जस्ट आपको ध्यान रखना है, सपोज दैट एक्स फंक्शन में जैसे दे दिया कि y इज इक्वल टू एक्स पावर, आगे कुछ नहीं दिया है आपको, तो इस फंक्शन में आपको करना क्या है, सिंपल इस फंक्शन में करना क्या है, अगर वो क्वाड्रेटिक फंक्शन है तो क्वाड्रेटिक फंक्शन में आपको रूल क्या होता है कि इसको पहले आप आगे लाएंगे, क्या लिखेंगे, इसको पहले आप आगे लाएंगे तो 2 इंटू एक्स और 2-1 यानी कि जो पावर इसको आगे ला के मल्टीप्लाई करना है उसको 2 माइनस, जो पावर इसको माइनस करना है, ठीक है। ये है अगर मान के चलो देता है इतना, तो कैसे लगाएंगे, डी की पावर वाई अपॉन डी एक्स इज इक्वल टू यही आएगा 2.x 2-1 इज इक्वल टू 2x की पावर 2x आ गया, ऐसा कितना आएगा 2x है। तो ऐसे भी अगर बहुत सारे एग्जांपल आपको लिया सकता है, जैसे मैंने दे दिया मान के चलो y इज इक्वल टू 3x स्क्वायर, इस केस में आपको स्क्वायर है, क्वाड्रेटिक फंक्शन है, तो अगर आपको ये दिया गया है y इज इक्वल टू 3x स्क्वायर तो कैसे आप निकालेंगे, कुछ नहीं करना है, तो डेरिवेशन ऑफ y अपॉन डेरिवेशन ऑफ x विद रिस्पेक्ट इज इक्वल टू कैसे करेंगे, इस 2 को आप पहले आगे लाएंगे इंटू 3x है 2-1 है इज इक्वल टू 2 सीधा 6x क्या निकला आपका
आंसर आया आपका 6x. ओके, एक लास्ट एक और एग्जांपल लेते हैं. सपोज दैट y इज इक्वल टू x की पावर 5 है. सो देन हाउ वी कैन फाइंड क्वाड्रेटिक फंक्शन में. इस फंक्शन में आपको करना कुछ नहीं है, आपको पता है y अब्लिक dx, इसको 5 को आगे लाएंगे, x को मल्टीप्लाई करेंगे और फिर 4 माइनस 1 कितना हो गया 5x की पावर 3 सॉरी 5x 5 माइनस 1 हो गया ना इज इक्वल टू 4. सो इस तरह से जैसे भी आपके पास आता है क्वाड्रेटिक फंक्शन आता है आपको तो क्या होगा उसके सारे स्क्वायर लगा होगा. ठीक है, अब आप बोलेंगे कि सर कि जो पावर फंक्शन है और क्वाड्रेटिक फंक्शन में डिफरेंस क्या है. तो पावर फंक्शन में इसकी कोई पावर दी रहेगी आगे, इसके सामने कोई लिया रहेगा, उसके सामने मल्टीप्लाई करना है और इसमें ऐसा भी दिया जा सकता है. ठीक है, तो प्लीज़ नोट डाउन कर दीजिए. ठीक है, देन आई एम गोइंग टू नेक्स्ट टॉपिक.